जिसके नीचे तेरा नाम लिखा हुआ मिलता है। मैं जब भी गुजरता हूँ उस रास्ते से, हवा रक्सी जाती है, वक्त ठहर सा जाता है। जैसे कोई पुराना किस्सा खामोशी से मुझे आवाज देता है और कहता है, अब भी वही हो तुम, जहां मोहब्बत ने पहली बार तुम्हारा हाथ मेरे हाथ में रखा था। वो सुबह भी क्या सुबह थी, जब शहर अभी पूरी तरह जागा नहीं था। सड़कों पर हल्की हल्की रोशनी थी और तुम मेरे सामने खड़ी थी। बालों में सुबह की हवा लगी हुई थी, आंखों में एक अजीब सी रोशनी थी। और चेहरे पर वो मुस्कुराहट जिसे देखकर मुझे लगा था तो दुनिया में शायद इससे खूबसूरत और कुछ हो ही नहीं सकता। तुमने बस एक मामूली सी बात की थी, मगर मेरे लिए वो बात एक पूरी दास्तान बन गई। तुम हंसी थी और मैंने अपनी जिंदगी में पहली बार ये जाना था कि किसी की हंसी भी इंसान के अंदर घर बना सकती है। फिर दिन गुजरते गए, हमारी बातें बढ़ती गई, सुबह के पैगामात से लेकर रात की आखिरी गुफ्तगू तक तुम मेरी आदत बन गई। और मुझे खबर भी ना हुई कि आदत कब मोहब्बत बन गई। तुम पूछती थी आज दिन कैसा गुजरा, और मैं सिर्फ तुम्हें बताने के लिए अपने दिन को याद करता था। तुम पूछती थी खाना खाया और मुझे तुम्हारी इस छोटी सी फिक्र में पूरी दुनिया की मोहब्बत महसूस होती थी। कभी तुम नाराज हो जाते तो मैं घंटों सोचता कि तुम्हें कैसे मनाऊं। कभी तुम खामोश होते तो मेरी रात भी खामोश हो जाती। कभी तुम खुश होते तो मुझे लगता जैसे मेरे घर में बगैर चिराग जलाए रोशनी हो गई है। हमने कितने ख्वाब देखे थे, एक छोटा सा घर, खिड़की के पास दो कुर्सियां, शाम की चाय, बारिश के दिन और एक दूसरे की बातें। तुम कहती थी हम बहुत दूर जाएंगे जहाँ कोई हमें न जानता हो। मैं कहता था मुझे दुनिया नहीं चाहिए, बस तुम मेरे साथ रहना। तुम हंसकर कहती थी तुम बहुत बड़े ख्वाब देखते हो, और मैं कहता था तुम साथ हो तो ख्वाब छोटा कैसे हो सकता है। काश वो वक्त वही रख जाता, काश हमारी कहानी में वो मोड़ ना आता, जहाँ रास्ते अलग होने थे। काश कुछ बातें वक्त पर कह दी जाती, काश कुछ गलत फहमियां दिल में जगह न बनाते। काश हम दोनों एक दूसरे को खोने से पहले एक दूसरे को समझ लेते। मगर जिंदगी का सबसे बड़ा दुख यही है कि इंसान को समझ अक्सर तब आती है जब वापस जाने का रास्ता बाकी नहीं रहता। तुम आह
चाहा, क्या हुआ है? मगर तुमने कहा कुछ नहीं। और मैंने तुम्हारी आंखों में देखा कि बहुत कुछ था, मैंने तुम्हें रोकना चाहा, मगर शायद तुम्हारे दिल ने पहले ही फैसला कर लिया था। तुमने आखिरी बार मेरी तरफ देखा था, वो नजर आज भी मेरे साथ है। ना उसमें गुस्सा था, न मोहब्बत पूरी तरह बाकी थी, बस एक ऐसी अदासी थी जिसने कर मुझे समझ आ गया कि कुछ खत्म हो मिल वाला है। तुम चली गई और मैं वही खड़ा रहा, लोग गुजरते रहे, गाड़ियाँ गुजरती रही, शाम रात में बदल गई, मगर मेरे लिए वक्त वही रब गया। उस दिन के बाद मैंने कई बार खुद को समझाया कि जिंदगी आगे बढ़ती है, और मैं आगे बढ़ भी गया, मगर दिल ने वही घर बना लिया जहाँ तुम आखिरी बार खड़ी थी। अब कभी कभी मैं अपनी ही जिंदगी को दूर से देखता हूँ, काम करता हूँ, लोगों से मिलता हूँ, हंसता हूँ, बातें करता हूँ, मगर अंदर कहीं एक खामोश सा कमरा है, जहाँ आज भी तुम्हारी आवाज़ गूंजती है। कभी रात को वो कमरा खिल जाता है, जैसे कोई पुराना किस्सा खामोशी से मुझे आवाज देता है, और कहता है अब भी वही हो तुम, जहाँ मोहब्बत ने पहली बार तुम्हारा हाथ मेरे हाथ में रखा था। वो सुबह भी क्या सुबह थी, जब शहर अभी पूरी दिल की गली में आज भी एक चिराग जलता है, जिसके नीचे तेरा नाम लिखा हुआ मिलता है। मैं जब भी गुजरता हूँ उस रास्ते से, हवा रक्सी जाती है, वक्त ठहर सा जाता है, जैसे कोई पुराना किस्सा खामोशी से मुझे आवाज देता है, और कहता है अब भी वही हो तुम, जहाँ मोहब्बत ने पहली बार तुम्हारा हाथ मेरे हाथ में रखा था। वो सुबह भी क्या सुबह थी, जब शहर अभी पूरी तरह जागा नहीं था, सड़कों पर हल्की हल्की रोशनी थी, और तुम मेरे सामने खड़ी थी, बालों में सुबह की हवा लगी हुई थी, आंखों में एक अजीब सी रोशनी थी, और चेहरे पर वो मुस्कुराहट जिसे देखकर मुझे लगा था तो दुनिया में शायद इससे खूबसूरत और कुछ हो ही नहीं सकता। तुमने बस एक मामूली सी बात की थी, मगर मेरे लिए वो बात एक पूरी दास्तान बन गई। तुम हंसी थी और मैंने अपनी जिंदगी में पहली बार ये जाना था कि किसी की हंसी भी इंसान के अंदर घर बना सकती है। फिर दिन गुजरते गए, हमारी बातें बढ़ती गई, सुबह के पैगामात से लेकर रात की आखिरी गुफ्तगू तक तुम मेरी आदत बन गई, और मुझे खबर भी ना हुई कि आदत कब मोहब्बत बन गई। तुम पूछती थी आज दिन कैसा गुजरा, और मैं सिर्फ तुम्हें बताने के लिए अपने दिन को याद करता था। तुम पूछती थी खाना खाया
और मुझे तुम्हारी इस छोटी सी फिक्र में पूरी दुनिया की मोहब्बत महसूस होती थी। कभी तुम नाराज हो जाते तो मैं घंटों सोचता कि तुम्हें कैसे मनाऊं। कभी तुम खामोश होते तो मेरी रात भी खामोश हो जाती। कभी तुम खुश होते तो मुझे लगता जैसे मेरे घर में बगैर चिराग जलाए रोशनी हो गई है। हमने कितने ख्वाब देखे थे, एक छोटा सा घर, खिड़की के पास दो कुर्सियां, शाम की चाय, बारिश के दिन और एक दूसरे की बातें। तुम कहती थी हम बहुत दूर जाएंगे जहाँ कोई हमें न जानता हो। मैं कहता था मुझे दुनिया नहीं चाहिए, बस तुम मेरे साथ रहना। तुम हंसकर कहती थी तुम बहुत बड़े ख्वाब देखते हो, और मैं कहता था तुम साथ हो तो ख्वाब छोटा कैसे हो सकता है। काश वो वक्त वही रुक जाता, काश हमारी कहानी में वो मोड़ ना आता जहाँ रास्ते अलग होने थे। काश कुछ बातें वक्त पर कह दी जाते, काश कुछ गलत फहमियां दिल में जगह न बनाते। काश हम दोनों एक दूसरे को खोने से पहले एक दूसरे को समझ लेते। मगर जिंदगी का सबसे बड़ा दुख यही है कि इंसान को समझ अक्सर तब आती है जब वापस जाने का रास्ता बाकी नहीं रहता। तुम आहिस्ता आहिस्ता दूर होती गई, बातें कम हुई, मुलाकात भी कम हुई। फिर एक दिन खामोशी ने हमारी जगह ले ली। मैंने कई बार पूछना चाहा क्या हुआ है, मगर तुमने कहा कुछ नहीं। और मैंने तुम्हारी आंखों में देखा ये बहुत कुछ था, मैंने तुम्हें रोकना चाहा, मगर शायद तुम्हारे दिल ने पहले ही फैसला कर लिया था। तुमने आखिरी बार मेरी तरफ देखा था, वो नजर आज भी मेरे साथ है। ना उसमें गुस्सा था न मोहब्बत पूरी तरह बाकी थी, बस एक ऐसी अदासी थी जिसे देख कर मुझे समझ आ गया कि कुछ खत्म हो मिल वाला है। तुम चली गई और मैं वही खड़ा रहा। लोग गुजरते रहे, गाड़ियाँ गुजरती रही, शाम रात में बदल गई, मगर मेरे लिए वक्त वही रुक गया। उस दिन के बाद मैंने कई बार खुद को समझाया कि जिंदगी आगे बढ़ती है, और मैं आगे बढ़ भी गया। मगर दिल ने वही घर बना लिया जहाँ तुम आखिरी बार खड़ी थी। अब कभी कभी मैं अपनी ही जिंदगी को दूर से देखता हूँ, काम करता हूँ, लोगों से मिलता हूँ, हंसता हूँ, बातें करता हूँ, मगर अंदर कहीं एक खामोश सा कमरा है जहाँ आज भी तुम्हारी आवाज गूंजती है। कभी रात को वो कमरा खिल जाता है, जैसे कोई पुराना किस्सा खामोशी से मुझे आवाज देता है और कहता है अब भी वही हो तुम, जहाँ मोहब्बत ने पहली बार तुम्हारा हाथ मेरे हाथ में रखा था। वो सुबह भी क्या सुबह थी, जब शहद अभी पूरी दिल की गली में आज भी एक चिराग जलता है, जिसके नीचे तेरा नाम लिखा हुआ मिलता है। मैं जब भी गुजरता हूँ उस रास्ते से, हवा रक्सी जाती है, वक्त ठहर सा जाता है। जैसे कोई पुराना किस्सा खामोशी से मुझे आवाज देता है और कहता है अब भी वही हो तुम,
लगा नहीं था। सड़कों पर हल्की हल्की रोशनी थी और तुम मेरे सामने खड़ी थी। बालों में सुबह की हवा लगी हुई थी। आंखों में एक अजीब सी रोशनी थी। और चेहरे पर वो मुस्कुराहट जिसे देखकर मुझे लगा था तो दुनिया में शायद इससे खूबसूरत और कुछ हो ही नहीं सकता। बस एक मामूली सी बात की थी, मगर मेरे लिए वो बात एक पूरी दास्तान बन गई। तुम हंसी थी और मैंने अपनी जिंदगी में पहली बार ये जाना था कि किसी की हंसी भी इंसान के अंदर घर बना सकती है। फिर दिन गुजरते गए, हमारी बातें बढ़ती गई। सुबह के पैगामात से लेकर रात की आखिरी गुफ्तगू तक तुम मेरी आदत बन गई। और मुझे खबर भी ना हुई कि आदत कब मोहब्बत बन गई। तुम पूछती थी आज दिन कैसा गुजरा, और मैं सिर्फ तुम्हें बताने के लिए अपने दिन को याद करता था। तुम पूछती थी खाना खाया, और मुझे तुम्हारी इस छोटी सी फिक्र में पूरी दुनिया की मोहब्बत महसूस होती थी। कभी तुम नाराज हो जाते तो मैं घंटों सोचता कि तुम्हें कैसे मनाऊं। कभी तुम खामोश होते तो मेरी रात भी खामोश हो जाती। कभी तुम खुश होते तो मुझे लगता जैसे मेरे घर में बगैर चिराग जलाए रोशनी हो गई है। हमने कितने ख्वाब देखे थे, एक छोटा सा घर, खिड़की के पास दो कुर्सियां, शाम की चाय, बारिश के दिन और एक दूसरे की बातें। तुम कहती थी हम बहुत दूर जाएंगे जहाँ कोई हमें न जानता हो। मैं कहता था मुझे दुनिया नहीं चाहिए, बस तुम मेरे साथ रहना। तुम हंसकर कहती थी तुम बहुत बड़े ख्वाब देखते हो, और मैं कहता था तुम साथ हो तो ख्वाब छोटा कैसे हो सकता है। काश वो वक्त वही रख जाता, काश हमारी कहानी में वो मोड़ ना आता जहाँ रास्ते अलग होने थे। काश कुछ बातें वक्त पर कह दी जाती, काश कुछ गलत फहमियां दिल में जगह न बनाते। काश हम दोनों एक दूसरे को खोने से पहले एक दूसरे को समझ लेते। मगर जिंदगी का सबसे बड़ा दुख यही है कि इंसान को समझ अक्सर तब आती है जब वापस जाने का रास्ता बाकी नहीं रहता। तुम आहिस्ता आहिस्ता दूर होती गई, बातें कम हुई, मुलाकात कम हुई। फिर एक दिन खामोशी ने हमारी जगह ले ली। मैंने कई बार पूछना चाहा क्या हुआ है, मगर तुमने कहा कुछ नहीं। और मैंने तुम्हारी आंखों में देखा कि बहुत कुछ था, मैंने तुम्हें रोकना चाहा, मगर शायद तुम्हारे दिल ने पहले ही फैसला कर लिया था। तुमने आखिरी बार मेरी तरफ देखा था, वो नजर आज भी मेरे साथ है। ना उसमें गुस्सा था न मोहब्बत पूरी तरह बाकी थी, बस एक ऐसी
दासी थी, जिसे देख कर मुझे समझ आ गया कि कुछ खत तुम हो मिल वाला है। तुम चली गई और मैं वही खड़ा रहा। लोग गुजरते रहे, गाड़ियाँ गुजरती रही, शाम रात में बदल गई, मगर मेरे लिए वक्त वही रख गया। उस दिन के बाद मैंने कई बार खुद को समझाया कि जिंदगी आगे बढ़ती है, और मैं आगे बढ़ भी गया। मगर दिल ने वही घर बना लिया जहाँ तुम आखिरी बार खड़ी थी। अब कभी कभी मैं अपनी ही जिंदगी को दूर से देखता हूँ, काम करता हूँ, लोगों से मिलता हूँ, हंसता हूँ, बातें करता हूँ, मगर अंदर कहीं एक खामोश सा कमरा है, जहाँ आज भी तुम्हारी आवाज गूंजती है। कभी रात को वो कमरा खिल जाता है, जैसे कोई पुराना किस्सा खामोशी से मुझे आवाज देता है, और कहता है अब भी वही हो तुम, जहाँ मोहब्बत ने पहली बार तुम्हारा हाथ मेरे हाथ में रखा था। वो सुबह भी क्या सुबह थी, जब शहर अभी पूरी दिल की गली में आज भी एक चिराग जलता है, जिसके नीचे तेरा नाम लिखा हुआ मिलता है। मैं जब भी गुजरता हूँ उस रास्ते से, हवा रक्सी जाती है, वक्त ठहर सा जाता है। जैसे कोई पुराना किस्सा खामोशी से मुझे आवाज देता है, और कहता है अब भी वही हो तुम, जहाँ मोहब्बत ने पहली बार तुम्हारा हाथ मेरे हाथ में रखा था। वो सुबह भी क्या सुबह थी, जब शहर अभी पूरी तरह जागा नहीं था। सड़कों पर हल्की हल्की रोशनी थी, और तुम मेरे सामने खड़ी थी, बालों में सुबह की हवा लगी हुई थी, आंखों में एक अजीब सी रोशनी थी, और चेहरे पर वो मुस्कुराहट जिसे देखकर मुझे लगा था तो दुनिया में शायद इससे खूबसूरत और कुछ हो ही नहीं सकता। तुमने बस एक मामूली सी बात की थी, मगर मेरे लिए वो बात एक पूरी दास्तान बन गई। तुम हंसी थी और मैंने अपनी जिंदगी में पहली बार ये जाना था कि किसी की हंसी भी इंसान के अंदर घर बना सकती है। फिर दिन गुजरते गए, हमारी बातें बढ़ती गई, सुबह के पैगामात से लेकर रात की आखिरी गुफ्तगू तक तुम मेरी आदत बन गई, और मुझे खबर भी ना हुई कि आदत कब मोहब्बत बन गई। तुम पूछती थी आज दिन कैसा गुजरा, और मैं सिर्फ तुम्हें बताने के लिए अपने दिन को याद करता था। तुम पूछती थी खाना खाया, और मुझे तुम्हारी इस छोटी सी फिक्र में पूरी दुनिया की मोहब्बत महसूस होती थी। कभी तुम नाराज हो जाते तो मैं घंटों सोचता कि तुम्हें कैसे मनाऊं, कभी तुम खामोश होते
तो मेरी रात भी खामोश हो जाती। कभी तुम खुश होते तू मुझे लगता जैसे मेरे घर में बगैर चिराग जलाए रोशनी हो गई है। हमने कितने ख्वाब देखे थे, एक छोटा सा घर, खिड़की के पास 2 कुर्सियां, शाम की चाय, बारिश के दिन और एक दूसरे की बातें। तुम कहती थी हम बहुत दूर जाएंगे, जहाँ कोई हमें न जानता हो। मैं कहता था मुझे दुनिया नहीं चाहिए, बस तुम मेरे साथ रहना। तुम हंसकर कहती थी तुम बहुत बड़े ख्वाब देखते हो, और मैं कहता था तुम साथ हो तो ख्वाब छोटा कैसे हो सकता है। काश वो वक्त वही रुक जाता, काश हमारी कहानी में वो मोड़ न आता, जहाँ रास्ते अलग होने थे। काश कुछ बातें वक्त पर कह दी जाती, काश कुछ गलत फहमियां दिल में जगह न बनाते। काश हम दोनों एक दूसरे को खोने से पहले एक दूसरे को समझ लेते। मगर जिंदगी का सबसे बड़ा दुख यही है कि इंसान को समझ अक्सर तब आती है जब वापस जाने का रास्ता बाकी नहीं रहता। तुम आहिस्ता आहिस्ता दूर होती गई, बातें कम हुई, मुलाकातें कम हुई। फिर एक दिन खामोशी ने हमारी जगह ले ली। मैंने कई बार पूछना चाहा, क्या हुआ है, मगर तुमने कहा कुछ नहीं, और मैंने तुम्हारी आंखों में देखा कि बहुत कुछ था। मैंने तुम्हें रोकना चाहा, मगर शायद तुम्हारे दिल ने पहले ही फैसला कर लिया था। तुमने आखिरी बार मेरी तरफ देखा था, वो नजर आज भी मेरे साथ है। ना उसमें गुस्सा था, न मोहब्बत पूरी तरह बाकी थी, बस एक ऐसी उदासी थी जिसे देख कर मुझे समझ आ गया कि कुछ खत्म हो मिल वाला है। तुम चली गई और मैं वही खड़ा रहा। लोग गुजरते रहे, गाड़ियाँ गुजरती रही, शाम रात में बदल गई, मगर मेरे लिए वक्त वही रुक गया। उस दिन के बाद मैंने कई बार खुद को समझाया कि जिंदगी आगे बढ़ती है, और मैं आगे बढ़ भी गया। मगर दिल ने वही घर बना लिया जहाँ तुम आखिरी बार खड़ी थी। अब कभी कभी मैं अपनी ही जिंदगी को दूर से देखता हूँ, काम करता हूँ, लोगों से मिलता हूँ, हंसता हूँ, बातें करता हूँ, मगर अंदर कहीं एक खामोश सा कमरा है, जहाँ आज भी तुम्हारी आवाज गूंजती है। कभी रात को वो कमरा खिल जाता है, जैसे कोई पुराना किस्सा खामोशी से मुझे आवाज देता है, और कहता है अब भी वही हो तुम, जहाँ मोहब्बत ने पहली बार तुम्हारा हाथ मेरे हाथ में रखा था। वो सुबह भी क्या सुबह थी, जब शहर अभी